जय श्री राम दोस्तों, आपका स्वागत है लैपटॉप गैराज करनाल पे। तो हमारे पास एक डेल का बोर्ड आया है, ये 3468 इंच प्रोन। इसमें प्रॉब्लम आ रही थी कि ये ऑन ऑफ स्विच से ऑन नहीं हो रहा था। हमने चेक किया तो प्रॉपर 3 वोल्ट नहीं आ रहे थे इसके ऑन ऑफ स्विच पे और उस पर। तो हमने चेक किया इसको, फिर हमने सिनेमैटिक निकाला, सिनेमैटिक से देखा ब्लैक डायग्राम में 3 वोल्ट कहाँ जा रही है इसकी। उसके बाद हमने चेक किया तो प्रॉपर वोल्टेज नहीं आई। उसके बाद आगे स्टेप बाय स्टेप चेक करते गए हम। दोबारा से फिर इसका सिनेमैटिक निकाला, सिनेमैटिक से कंट्रोलर पे चेक किया हमने 3 वोल्ट पावर स्विच की। तो इसकी 127 पिन पे 3 वोल्ट आ रहे थे, तो वहाँ से चेक किया। तो उसके बाद इसके रेजिस्टेंस ख़राब निकली है, तो हमने चेंज कर दी। अगर अब ये प्रॉपर ऑन हो चुका है, 3 वोल्ट प्रॉपर इसके बन चुके हैं, आप भी देख सकते हो। देखो 3 वोल्ट इसके प्रॉपर बन चुके हैं, ये लैपटॉप ओके हो चुका है। अगर आपके लैपटॉप में किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम है तो विजिट करो लैपटॉप गैराज करनाल पे, अच्छे रेट में करके दिया जाएगा।